ओहो, ये तो हल्क है, पर यहाँ पर ये तो गुस्से में लग रहा है। ओहो, ये क्या है? ये तो हेलीकॉप्टर है। वाह, ये तो पापा पिग है, पर तुम यहाँ पर क्यों बैठी हुई हो? ओहो, ये तो छोटी गुड़िया है। ओहो, ये बड़ी गुड़िया है, लगता है ये इसकी बेटी है। ओहो, तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? ओहो, वाह उड़ी पापा, ये क्या है? ये तो पियानो है। ओह, ये गिटार है, ये तो इससे बजा रहा है। टन टन टन, ये तो बज रहा है। वाह, ओह, ये क्या है? ये तो डक है। ओहो, तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? ओह, ये क्या है? ये तो डोरेमोन है। उड़ी बाबा, ये तो डोरेमोन है। वाह वाह वाह, ये तो ढोलक बजा रहे हैं। वाह, बहुत बढ़िया। ओहो, ये तो ढोलक बजा रहे हैं। वो क्या है? ये तो पक्षी है। ओहो, चलो, ये तो डांस कर रहा है। ओहो, ये तो पक्षी है। वाह, बहुत बढ़िया, ये तो डांस कर रहा है। ओहो, चलो, तुम यहाँ पर ढोलक बजा रहे हो। ओहो, ये भाई ये भी डांस कर रहा है। ओह, ये और पक्षी है। ये क्या है? ये तो रेड बर्ड है। ओहो, ये तो रेड बर्ड है। ओह, ये कौन सा है? ये तो व्हाइट है। ओहो, ये तो ग्रीन है। इसकी बड़ी चोंच है। वाह, बहुत बढ़िया, ये तो ऑटो रिक्शा है। तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो? ऑटो रिक्शा, ये तो ऑटो, ओह, ये तो ऑयल डंपर है। ये ऑयल डंपर यहाँ पर क्या कर रहा है? उड़ी बाबा, ओहो, सारे जानवर यहाँ पर आ गए हैं। चलो, तुम यहाँ पर लेट जाओ। डोरेमोन, तुम भी लेट जाओ। दो डोरेमोन, बहुत बढ़िया। ओह, ये क्या है? ये तो हेलीकॉप्टर है। चलो, इसको उड़ा के देखते हैं। ओहो, ये तो चल रहा है। वाह, बहुत बढ़िया। ओहो, ये तो हेलीकॉप्टर चल रहा है। उड़ी बाबा, ये तो, ओह, ये उड़ता भी है। वाह, बहुत बढ़िया। तुम यहाँ पर बैठ जाओ। ओहो।